ओ ये तो क्या कर रहा है? अच्छा मैं तो खाना खा रहा हूँ। तरबूज के अंदर खाना पका रहा है? क्यों तेरे पास बर्तन नहीं है क्या? बर्तन तो है पर तरबूज के अंदर खाना बनाना और खाना बहुत मजेदार है। तुम बहुत खुश लग रहे हो। क्यों आज कोई स्पेशल दिन है क्या? हाँ तुमने सही बोला, आज बहुत खुशी का दिन है। मुझे भी तो बताओ क्या बात है। पहले तुम हमारे साथ हमारी पार्टी में ज्वाइन हो जाओ, फिर हम बताते हैं। मैं तुम्हें बताती हूँ कि क्या खास बात है। मेरे पीछे आओ। आपको तो पता ही होगा जब हमें सिल्वर प्ले बटन मिला था तो हमने कितना एंजॉय किया था। और दूसरी बार हमने पार्टी की थी जब हमें गोल्डन प्ले बटन मिला था। फिर उसके बाद हमने कोई सेलिब्रेशन और खुशियाँ नहीं मनाई क्योंकि हमने सोचा था कि डायमंड प्ले बटन आने पर ही हम पार्टी करेंगे। पर बहुत दिन इंतजार करने के बाद अब हम नॉर्मली पार्टी कर रहे थे, ये सोचकर कि डायमंड प्ले बटन एक दिन तो जरूर आएगा। दोस्तों अब आप लोग ही हमारी हेल्प कर सकते हो। दोस्तों हमारे 10 मिलियन सब्सक्राइबर होने ही वाले, तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।